तैयारी हो चुकी है कि जो मानक है हमारे यहाँ दवाओं का, खाने का, ईडेबल है, इटेबल है, अडल्ट्रेशन होता है। और जो डिपार्टमेंट्स हैं बड़े ढीले ढाले हैं, अगर कभी पकड़ में आए भी तो सजा देने में बड़ा समय लगता है। यूरोप अमेरिका का मानक देखा जाए तो फौरन पनिशमेंट दिया जाता, किसी की हिम्मत नहीं है। तो जो कफ सिरप बनाने का जो फार्मूला है, जो उसके मापदंड है, अगर उसमें वायलेशन है तो मैन्युफैक्चरर्स को कड़ी सजा दी जानी चाहिए। जान से किसी के जान के साथ में नहीं खेला जा सकता। मसाले हैं, उस मसाले में कई बार मिट्टी डाला जाता है, आटे में भी कई तरह से, चावल में भी कई तरीके से। तो दवा के ही क्षेत्र में नहीं, कफ सिरप के क्षेत्र में नहीं, अडल्ट्रेशन है तो उसमें मिलावट होगी, या तो कोई ऐसा रॉ मटेरियल या इनपुट डाला जा रहा होगा जो सस्ता होगा, मानक से नीचे होगा। सर का फैसला जो है वो